आपने बच्चे को मोबाइल दे दिया और बच्चे ने बोलना बंद कर दिया। आप समझते हैं कि शायद ये एक आम सी बात है, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। इस उम्र में तो आजकल तो दौर ही मोबाइल का है और सारे बच्चे मोबाइल इस्तेमाल करते हैं, तो आपके बच्चे को क्या फ़र्क पड़ता है? लेकिन फ़र्क पड़ता है और वो फ़र्क शायद आप नोट भी कर रहे होंगे। आपका बच्चा आहिस्ता-आहिस्ता बोलना कम करता जा रहा है। पहले सही अल्फ़ाज़ बोलता था, मामा-पापा कहता था, बहुत सारे अल्फ़ाज़ वो खुद से बयान करता था, आपसे खाने-पीने के मुतालिक माँगता था या अपने इमोशंस को एक्सप्रेस करता था। लेकिन जब से आपने मोबाइल देना शुरू किया, बच्चा का इंटरेक्शन आपके साथ कम होना शुरू हो गया और बहुत सारे बच्चे तो ऐसे हैं जो बिल्कुल ही अपनी दुनिया में मगन हो गए हैं और एक वर्चुअल वर्ल्ड में ज़िंदगी गुज़ार रहे हैं। उनको बुलाया जाए, तवज्जो नहीं। उनको बार-बार आई कॉन्टैक्ट करने के कहा जाए, तो बच्चे आँखें नहीं मिला पाते। आप उनसे कुछ सवाल पूछते हैं, तो बच्चे तवज्जो ही नहीं देते। आपको लगता है कि बच्चा ज़िद्दी ही हो गया है, बच्चा आपकी बात नहीं मान रहा, बच्चा आपको तवज्जो नहीं दे रहा। ऐसा नहीं है। बच्चा बेसिकली अपनी ही एक वर्चुअल वर्ल्ड के अंदर ज़म हो गया है, उसका ब्रेन वहाँ पे हुक हो गया है और इससे निकालने के लिए आपको टाइम देना पड़ेगा। वो काम, वो गलती जो आपसे हो गई, उसका अज़ाला यही है कि आपको बच्चे को टाइम देना होगा। अमूमी तौर पर वालिदैन बहुत ज़्यादा परेशान होते हैं कि हमारा बच्चा बोलता क्यों नहीं है। बोलने की बहुत सारी वजूहात में से एक बड़ी वजह मोबाइल का ज़्यादा इस्तेमाल या स्क्रीन टाइम का बहुत ज़्यादा होना है। और ऐसी सूरत में दिमाग डोपामाइन ज़्यादा रिलीज़ करता है, जिसकी वजह से माइंड जो है वो ड्रिफ्ट कर जाता है, किसी एक जगह पर स्टक नहीं हो पाता, जिसकी वजह से ह्यूमन वॉइसेज़ के ऊपर बच्चे की तवज्जो कम होती है। बच्चा अपनी ही दुनिया में मगन होकर सारा वही कुछ जो कार्टून्स के अंदर या मूवीज़ के अंदर देखता है, वही सारा कुछ उसके ब्रेन में चल रहा होता है और वो अपनी वर्चुअल वर्ल्ड को एन्जॉय कर रहा होता है। तो उसको क्या ज़रूरत है इर्द-गिर्द की खबर रखने की? यही वजह है कि वो आपकी बात पे तवज्जो नहीं देता, उसके इर्द-गिर्द क्या हो रहा है, बच्चे क्या कर रहे हैं, उसको किसी से कोई गर्द नहीं। वो अपनी ही दुनिया में मगन है क्योंकि उसका डोपामाइन लेवल उसको एन्जॉय दे रहा है। तो उसको कट ऑफ करने का एक ही तरीका है कि आप बच्चे को टाइम दें। उसका टाइम, स्क्रीन टाइम ऐसा-ऐसा कम करें, उसके साथ हेल्दी एक्टिविटीज़ करें, उसको एंगेज करें, छोटे-छोटे टास्क दें और मार नहीं, प्यार से ये काम करना होगा। आपको बच्चे को तवज्जो देनी होगी और बच्चे को देखें कि उसका शौक क्या है। बच्चे को घूमना-फिरना पसंद है, उसको बाहर ले जाएँ, पार्क में ले जाएँ। उसको फुटबॉल दें, उसके साथ एक्टिविटीज़ करें। अगर बच्चा लिटरेरी है या ड्राइंग वगैरह करना पसंद करता है तो उसके साथ बैठें, ड्राइंग करें, उसको एप्रिशिएट करें, उसको छोटे-छोटे टास्क देना शुरू करें। ऐसा-ऐसा बच्चा आपकी तरफ मुतवज्जह होना शुरू हो जाएगा। अमूमी तौर पर वालिदैन स्टक हो जाते हैं कि स्पीच थेरेपी शायद मसले का हल है। बहुत सारे बच्चे जो कि 2-2 3-3 साल से स्पीच थेरेपीज़ ले रहे होते हैं, वो भी हमारे पास रिपोर्ट होते हैं और होता क्या है कि वो वक़्ती तौर पर चंद एक अल्फ़ाज़ तो याद कर लेते हैं, लेकिन बच्चे ज़हनी तौर पे वहीं स्टक होते हैं। तो जब तक बच्चे का अंदरूनी डोपामाइन लेवल जो है उसको नॉर्मलाइज़ नहीं किया जाएगा, बच्चे का जो वर्चुअल स्क्रीन टाइम है, उसको उसके दिमाग के अंदर बंद नहीं किया जाएगा, बच्चा रिवर्स नहीं होगा, बच्चा सही बोलने के काबिल नहीं होगा। तो इलाज मुआवजा बहुत लाज़िम है, नहीं तो क्या होगा, आपका बच्चा बाकी बच्चों से पीछे रह जाएगा, सोशली उसका सोशल इंटरेक्शन कम हो जाएगा, वो कट ऑफ हो जाएगा, स्कूल के अंदर वो पीछे रह जाएगा और टीचर्स की भी शिकायत होगी कि आपका बच्चा शायद कन्फ्यूज़्ड है, आपका बच्चा इंटरेक्ट नहीं करता, आपका बच्चा सोशल नहीं है और आप खुद जानते हैं कि जब किसी भी इंसान के अंदर कॉन्फिडेंस की लैकिंग हो, तो वो सारे मराहल में पीछे रह जाता है। तो अपने बच्चे को मोरल को बूस्ट अप कीजिए, उसके कॉन्फिडेंस को बहाल कीजिए। होम्योपैथी इलाज से आपका बच्चा 6 महीने के अंदर-अंदर मुकम्मल तौर पर शिफा-याब हो सकता है। इलाज मुआवजा के लिए गूगल पर सर्च करें अनवार होम्योपैथिक क्लिनिक मुल्तान या हमारी वेबसाइट विज़िट करें drअनवारहोम्योपैथी.com।